याद है वो दिन जब सुबह अलार्म की आवाज से नहीं, माँ की पुकार से होती थी, उठ जा बेटा, स्कूल के लिए देर हो जाएगी। ना फोन था ना वॉच, बस दीवार पर लटकती एक घड़ी और स्कूल बैग में नया पेंसिल बॉक्स, टिफिन में गरम पराठे और माँ का प्यार। शाम होती थी तो दिल में सिर्फ एक एक्साइटमेंट, आज शक्तिमान आएगा। और जब लाइट चली जाती थी तो पूरा मोहल्ला अंधेरे में बाहर निकल आता, किसी के हाथ में मोमबत्ती, किसी के हाथ में कॉइल, और जैसे ही लाइट वापस आती सब एक साथ चिल्लाते, लाइट आ गई। उस एक आवाज में बचपन की पूरी खुशी थी। टीवी के आगे बैठकर पॉपाय, टॉम एंड जेरी, टकेशीज कासल देखना, रिमोट के लिए लड़ाई और एड आते ही दौड़कर पानी पीना, वो भी एक एडवेंचर था। ना सोशल मीडिया था, ना किसी से कंपैरिजन, बस सच्चे दोस्त, सच्ची हंसी और एक सुकून भरी जिंदगी थी। आज सब कुछ